अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह के फजलो करम से हम अपना दूसरा व्लॉग स्टार्ट करते हैं। तो चलिए। आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि जो चीज़ें हम लोग अपने घर में इस्तेमाल नहीं करते उनको हम स्टोर में फेंक देते हैं। फेंकने के बाद 2 साल, 3 साल, 4 साल इसी तरह चुटकियों में गुजर जाते हैं और जब उन चीज़ों की हमें 4 साल, 5 साल बाद ज़रूरत पड़ती है तो हम फिर उन्हें अपने स्टोर से बाहर निकालते हैं। बाहर निकालने के बाद जब हम उनकी हालत देखते हैं और हम उसको रिकवर करने की कोशिश करते हैं तो वो रिकवर होती नहीं है। जब हम उनको चलाने की कोशिश करती हैं तो वर्किंग ज़ीरो होती है। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा कि मैंने भी 2 साल पहले अपना ये कीबोर्ड ऐसे ही स्टोर में फेंक दिया था। तो आज इस कीबोर्ड की मुझे बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ गई। जब मैंने इस कीबोर्ड को स्टोर से बाहर निकाला तो इसकी हालत कुछ ऐसी थी। तो अब क्या करना है, मैं इस कीबोर्ड को ऐसे फेंक के चला गया मार्केट में। तो मार्केट में आया तो फिर मार्केट से पता चला कि भाई इस कंपनी का जो कीबोर्ड है वो तो 4,500 रुपए का है। मैंने सोचा कि अब क्या करना है। अब करना ये है कि इसी को ही क्यों ना हम रिकवर करने की कोशिश करें। तो फिर हमने सोचा कि जब रिकवर ही करना है तो इस रिकवरी की भी वीडियो हम लोग आप लोगों के साथ शेयर करेंगे ताकि आपके घर में भी अगर ऐसी कोई चीज ऐसे स्टोर में पड़ी है तो आप भी उनको निकालने की कोशिश करते हैं। तो आपने निकाल तो लिया मगर आप ये सोच रहे होंगे कि अब हम इनको इस्तेमाल कहां करें और कैसे करें, क्योंकि इनकी वर्किंग तो है ही नहीं। मैं आपको दिखाऊंगा इस कीबोर्ड को हम लोग किस तरह रिकवर करते हैं। तो चलिए गाइस। तो इस स्क्रीन में आपको कीबोर्ड नजर आ रहा है, इसको हमने ओपन करना है। ओपन कैसे करेंगे, आप इनको पीछे घुमा लीजिए। घुमाने के बाद आपको ये स्क्रू दिखेंगे। इन स्क्रूओं को आपने पूरी तरह से निकाल लेना है। तो हम निकाल लेते हैं जल्दी से। स्क्रू खोलने के बाद आपने इस तरह से अपना कीबोर्ड ओपन कर लेना है। हमने अपने कीबोर्ड को ओपन कर लिया है। देखें, आप जब भी इसके ऊपर गीला कपड़ा मारते हैं अपने कीबोर्ड के ऊपर तो पानी अंदर लीक होके इसके ऊपर आ जाता है। हमारे कीबोर्ड्स की जो भी कीज होती हैं वो प्रॉपर वर्क इसीलिए नहीं कर पाती, या तो इसके ऊपर कार्बन आ जाता है या इसके सारे के ऊपर जो मिट्टी चढ़ जाती है या फिर इसमें पानी आ जाता है। जब भी ये चीज़ खराब हो जाती है आपने इस चीज़ को इधर से खोलना है। तो ये रहा हमारे पास कीबोर्ड। तो चलिए नेक्स्ट स्टेप के ऊपर चलते हैं। तो चलिए इसको अब हम सर्फ वाले पानी से वॉश कर देते हैं।
नेक्स्ट स्टेप पे हम चलते हैं। तो आपने जब इसको गीला कपड़ा मारना है तो आपने ध्यान रखना है कि अंदर पानी नहीं जाए बिल्कुल भी। चलो अगर गया भी है तो आपने फिर इसके ऊपर एक ड्राई वाला टिश्यू ले लेना है। बहुत एहतियात से ये करना है, सारी वर्किंग इसी की ही होती है कीबोर्ड में। अगर इसको कुछ हो गया तो आपका कीबोर्ड ना ही कुछ वर्क करेगा। तो अब गाइस आपने इसको अपनी जगह पे वापस फिक्स कर लेना है। गाइस हमने अपने कीबोर्ड को नीट और क्लीन करके बिल्कुल पहले की तरह न्यू बना दिया है। तो चलिए अब इसको टेस्ट करते हैं। तो हमने अपने कीबोर्ड को मुकम्मल तौर पे रिस्टोर कर दिया। अच्छा, तो अब रिस्टोर करने के बाद हमने इसके अंदर बैटरीज को लगाना है। बैटरीज को हमने लगा दिया। तो गाइस अगर आपको भी अपने कीबोर्ड को इसी तरह रिस्टोर करना है तो मेरी वीडियो को आपने पूरी तरह देखना है, कहीं पे कोई पार्ट स्किप नहीं करना। और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो आप मेरी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो मिलते हैं हम अपने नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।